पाकिस्तान में ई मोबिलिटी की सनत ईंधन की बुलंद कीमतें और माहौलिया आलोदगी की संगीन सूरत हाल पाकिस्तान में इलेक्ट्रिक गाड़ियों के भरपूर इस्तेमाल के हक में कई मजबूत दलाइल पेश करती है अब इलेक्ट्रिक गाड़ियां बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी चीनी कंपनी पी पाकिस्तानी मार्केट में दाखिल हो रही है लेकिन क्या पाकिस्तान के अवाम ये माहौल दोस्त और लग्जरी गाड़ियाँ अफोर्ड भी कर सकते हैं या फिर ये सिर्फ एक स्टेटस सिंबल ही बनकर रह जाएगी People... लोग इलेक्ट्रिक गाड़िया माहौल की खातिर नहीं खरीदते sure. वी कार लेना मैं पसंद नहीं करूँगा जिस शहर में हम रहते हैं तो इस हिसाब से ऐसी बेहतर नहीं हुकूमत इलेक्ट्रिक मोबिलिटी बढ़ाने का इरादा रखती है इलेक्ट्रिक गाड़ियों का शोभा सरमा के लिए एक अहम मौका फराम करता है जिसके जरिए वो न सिर्फ पाकिस्तान में सरमाकारी कर सकते हैं बल्कि कार्बन क्रेडिट भी हासिल कर सकते हैं और चूँकि पाकिस्तान में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली सवारी मोटरसाइकिल और स्कूटर है तो मुल्क में मकामी सतह पर भी इलेक्ट्रिक सवारियां तैयार की जा रही हैं। सिर्फ इसकी मोटर और बैटरी बाहर से आती इसके अलावा जितना आपको रिक्शा नज़र आता है पाकिस्तान में आज की इस वीडियो में हम बात करते हैं की क्या पाकिस्तान इलेक्ट्रिक मोबिलिटी के लिए तैयार है ये पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर कराची में कायम किया गया एक नया शोरूम है जो इलेक्ट्रिक गाड़ियां बनाने वाली दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी बी की नुमाइंदगी करता है फिलहाल यहाँ सिर्फ चीन ऐसी दरामद शुदा गाड़ियाँ नुमाइश के लिए रखी गयी है जैसे की ये मॉडल इसकी कीमत इतनी ज्यादा है जो शायद की शायद सिर्फ अशराफिया की पहुँच में ही है जब पाकिस्तानी गाड़ी खरीदने जाते हैं तो वो सिर्फ सफरी सहूलत का एक जरिया ही नहीं देखते बल्कि एक असासी भी सरमाकारी कर रहे होते हैं मेरे ख्याल में हाल के दिनों में हमने ऐसे बहुत से पुरजोश खरीदारों को देखा है जिन्हें हमारी गाड़ियां इसकी टेक्नोलॉजी और खसूसिया की वजह से पसंद आई हैं। मसलन इसमें मौजूद वॉइस का निज़ाम और लग्जरी सहूलियात की दस्तिया ये तस्वीर पाकिस्तान में इलेक्ट्रिक गाड़ियों के इब्तदाई फराम कुनगान में से एक एम जी के शोरूम की है इनके अहम पुर्जे जैसे इंजन और बैटरियां भी चीन से दरामद की जाती हैं पाकिस्तान चीन के दियोहल कार का है। मैं बिला झिझक कह सकता हूँ कि लोग इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ माहौल की खातिर नहीं खरीदते ये बात बिल्कुल वाज है माहौल उनके लिए सबसे कम अहमियत रखता है ज़्यादातर खरीदार वो होते हैं जो नई टेक्नोलॉजी को दूसरों से जल्दी अपनाते हैं वो रफ्तार के शौकीन होते हैं क्योंकि इलेक्ट्रिक गाड़ियों में आमतौर पर ज़्यादा कुवत होती है इसलिए वो इस ताकत और झटके के लिए इन्हें पसंद करते हैं so kick, if, if लेकिन सड़कों पर अब भी ऐसी कम ही दिखाई देती हैं क्योंकि पाकिस्तान में इलेक्ट्रिक गाड़ियों की मार्केट अभी इब्तदाई भी कार लेना मैं पसंद नहीं करूंगा जिस शहर में हम रहते हैं तो इस हिसाब से ईवी कार मेरे हिसाब से बेहतर नहीं जो है जो ईवी वी हैं जैसे चाइना की अभी गाड़ियाँ आई हुई है तो उसका ये है कि फ्यूल जो है ना बिल्कुल मतलब कम इस्तेमाल होता है उसमें ठीक है और चार्ज पे होता है सारा

लोगों के रवैयों की बात करें तो वो ये है कि ज्यादा आमदनी वाले ग्रुप के अफराद के पास इलेक्ट्रिक गाड़ी के साथ साथ रिवायती गाड़ी भी मौजूद होती है वो अपनी इलेक्ट्रिक गाड़ी को तवील सफर या शहर से बाहर दूर दराज इलाकों में इस्तेमाल नहीं करते क्योंकि रेंज एंगजाइटी यानी गाड़ी की महदूद चार्जिंग रेंज का खौफ अभी भी मौजूद है और चार्जिंग के इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी भी एक बड़ी रुकावट है लेकिन अब सूरत हाल बदलने वाली है हुकूमत इलेक्ट्रिक मोबिलिटी बढ़ाने का इरादा रखती है और ये फैसला माकूल वजूहत की बुनियाद पर किया गया है पाकिस्तान में फ़ाई आलूगी के मैार को देखें तो ये दुनिया के बदतरीन इलाकों में शामिल है कराची लाहौर जैसे बड़े शहरों में ये आलूगी सेहत के लिए ख़ास तौर पर ख़तरनाक है तहकीक के मुताबिक इस आलूगी का बड़ा हिस्सा गाड़ियों और दीगर मोटरसाइकिलों की वजह से पैदा होता है इसीलिए हुकूमत ने इलेक्ट्रो मोबिलिटी के लिए नए अदाफ का ऐलान किया है हुकूमत का की है कि 2030 तक नई गाड़ियों की फरोख्त में इलेक्ट्रिक या मुतबाद के चलने वाली गाड़ियों का तनासब तीस फीसद हो जाए और दो हजार चालीस तक ये शराह नब्बे फीसद तक पहुँच जाए इसके साथ साथ हम ये हदफ भी रखते हैं की दो हजार साठ तक गाड़ियों का पूरा बेड़ा मुकम्मल तौर पर जीरो एमिशन आरोप मुंतकिल कर दिया जाए पाकिस्तान में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली सवारी मोटरसाइकिल और स्कूटर हैं। हर 40 में से सिर्फ एक पाकिस्तानी के पास ही कार मौजूद है मगर पाकिस्तान में मोटरसाइकिलों और स्कूटरों को बिजली पर मुंतकिल करने की इब्तदाई कोशिशें भी जारी हैं। इसकी एक बड़ी वजह पेट्रोल की बढ़ती हुई कीमतें हैं पाकिस्तान का शुमार उन में होता है जो तेल की कीमतों के मामले में दरामदात पर इहसार करती हैं। पेट्रोल की कीमतों में नुमाया इजाफा हुआ है और आदाद शुमार के मुताबिक मुल्क में दरामद किए जाने वाले ईंधन का तकरीबन चालीस फीसद सिर्फ ट्रांसपोर्ट के शोबे में इस्तेमाल हो जाता है पेट्रोल की बुलंद कीमतें ई बाइक्स को एक मौसर मुतबाद बना सकती हैं अगरचे इनकी कीमत रिवायती पेट्रोल पर चलने वाली बाइक्स के मुकाबले में दो या तीन गुना ज्यादा होती है इसके बावजूद अब तक नई इलेक्ट्रिक रजिस्ट्रेशन की तादाद सिर्फ एक फीसद ही है जो हुकूमत के तीस फीसद के हदफ से बहुत कम है उधर पहले इलेक्ट्रिक रिक्शे भी मार्केट में आ चुके हैं इनके डिजाइन मुख्तलिफ है ये एम्बुलेंस और कूड़ा करकेट उठाने वाली गाड़ियों की शकल में भी दस्तियाब है खास बात यह है कि ये सिर्फ दरामदी मसनुआत नहीं है बल्कि ये पाकिस्तान में ही तैयार किए जा रहे हैं ये पाकिस्तान में डिजाइन हुआ साजगार ने डिजाइन किया साजगार ने डेवलप किया इसमें सिर्फ इसकी मोटर और बैटरी बाहर से आती इसके अलावा जितना आपको रिक्शा नजर आता है पाकिस्तान में था चीनी इलेक्ट्रिक कारी का पैदावार है ये आलमी शरत याफ्ता कम्पनी पाकिस्तान में अपना पैदावार का मनसूबा रखती है और उम्मीद रखती है की इससे मुल्क में इलेक्ट्रिक गाड़ियों की तलब में इजाफा होगा at, uh, penetration... जब आप बाजार में पेनीट्रेशन देखें तो आबादी और कस गाड़ी की कसाफत के लिहाज ऐसी एक बहुत बड़ा खला मौजूद है। per, per तो हदफ़ ये है की मजीद पाकिस्तानी इलेक्ट्रिक कारें इस्तेमाल करें क्या ऐसा करना माहौल दोस्ती है ये सब कुछ पाकिस्तान में तवानाई के जराये पर भी मुनसर है जहाँ अब भी तकरीबन चालीस फीसद बिजली फॉसल फ्यूल से पैदा की जाती है तमाम यहाँ का मौसम शमसी तवानाई के लिए इंतहाई मौजू है यही शमसी तवानाई ट्रांसपोर्ट के शोबे को भी बिजली पर मुंतकिल करने में मददगार साबित हो सकती है बशरती के बुनियादी ढांचे को वसत दी जाए अभी भी मुल्क में फास्ट चार्जिंग स्टेशन की शदीद कमी है माहरीन का कहना है कि इस वक्त सबसे ज्यादा जरूरत हदफी सरमा की है जो निजी शोबे के साथ साथ मुमकिन तौर पर बैन अवी माली मुआवनत से भी की जा सकती है पाकिस्तान ने हाल ही में कार्बन ट्रेडिंग और अखराज से मुतालिक नई पॉलिसी मुतार कराई है मुल्क में इलेक्ट्रिक गाड़ियों का शोबा सरमाकारों के लिए एक अहम मौका फराम करता है जिसके ज़रिए वो न सिर्फ पाकिस्तान में सरमाकारी कर सकते हैं बल्कि कार्बन क्रेडिट्स भी हासिल कर सकते हैं आपका क्या ख्याल है क्या किसी गाड़ी को सिर्फ बिजली पर चलने की वजह से ग्रीन प्रोजेक्ट करार देना दुरुस्त है चाहे वो एक लग्जरी गाड़ी ही क्यों ना हो पाकिस्तान के लिए असल चैलेंज ये है कि वो अपनी ट्रांसपोर्ट पॉलिसी को किस तरह इस अंदाज़ में ढाले कि इसके समराज सब तक पहुँचें या कम अज कम बड़े शहरों में फिजाई आलूगी में वाज कमी आ सके आज की इस एक्सप्लेर वीडियो में बस इतना ही उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आप पाकिस्तान समेत आलमी इकतदी उमूर को नए और दिलचस्प जावियों से जानने में दिलचस्पी रखते हैं तो हमारी प्लेलिस्ट में मौजूद दीगर वीडियो ज़रूर देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा आप इस मौजू के हवाले से अपनी राय कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं और एक तमीरी मकालमे के साथ अपनी हमारी और दीगर सारफी की मालूमत में इजाफा कर सकते हैं अभी के लिए मुझे इरफान आफ्ताब और हमारी पूरी टीम को इजाज़त दीजिए बहुत जल्द आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी